नमस्कार मित्रों, मैं हूं कुलविंदर कौर, आपकी अपनी कुलविंदर कौर। आज से मैं अपना नया चैनल एक शुरू करने जा रही हूं, जिसका शीर्षक है घरेलू नुस्खे। जी हाँ, आप अपने घर की ही चीज़ों से अपने डॉक्टर खुद बन सकते हैं। अगर आप थोड़ी सी बातों का ध्यान रखते हुए इन देसी चीज़ों को अपनाएंगे तो आपको डॉक्टर के पास जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जी हाँ, मैं आज आपके साथ 2 दवाइयाँ शेयर करने जा रही हूँ। एक तो है नंबर 1 खांसी के लिए, नंबर 2 जुकाम के लिए, जो जनरली आपको बदलते मौसम में, सर्दी के मौसम में हो जाता है। इसके लिए आपको बहुत ही सस्ती चीज़ों से आप घर में ही उसका इलाज कर सकते हैं। जी हाँ, मैं आज आपको ऐसी ही 2 चीज़ें बताने जा रही हूँ। इसके लिए आप वीडियो को अंत तक देखें और मेरे चैनल को शेयर ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें, जिससे कि अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में दूसरे विषयों पर वीडियो लिखने के लिए कह सकते हैं। जी हाँ, मैं कुलविंदर कौर अब आप अपनी वीडियो शुरू करने जा रही हूँ। आपको बहुत ही सस्ते में घरेलू दवाई बताने जा रही हूँ जुकाम के लिए। पहले जुकाम में यदि आपको जुकाम लग जाता है तो आपको कुछ भी दवाई लेने की ज़रूरत नहीं। यदि आप दवाई लेते हैं तो दवाई से आपका जुकाम अंदर ही अपनी बलगम जम जाती है, जो बलगम बाद में टाइम रहते हुए आपको बहुत परेशान कर सकती है। इसके लिए आप बिल्कुल सस्ता ही इलाज सुहागा लीजिए। सुहागा आपको मार्केट से बहुत ही कम दामों में मिल जाएगा, जैसे कि 10 रुपये 20 रुपये में आपको ये मिल सकता है। आप उसको लीजिए और उसको सबसे पहले आपने लोहे के तवे के ऊपर रख कर उसको गैस ऑन कर देना है। गैस ऑन करने के बाद उसमें से पानी निकलेगा। पानी निकलता रहेगा जब तक कि वो बिल्कुल फूला बन जाता है। इस फूले की भी मैं वीडियो बाद में आपको भेज दूँगी। आप कमेंट बॉक्स में लिखिए यदि आपको नहीं पता है कि फूला कैसे बनाया जाता है, तो मैं इसकी वीडियो नेक्स्ट टाइम शेयर करूँगी। फूला बनने के बाद आप उसको पीस लेंगे। पीस कर आप इसको ठंडा होने के बाद रूम टेम्परेचर पे आने के बाद एक डिब्बी में भर के रख लीजिए। बस आपकी दवाई तैयार है। जी हाँ, तैयार है आपके जुकाम की दवा। बिल्कुल ही इजी। यदि आपको छींकें आती हैं, एलर्जी है, डस्ट से एलर्जी है, कहीं भी बाहर जाते हो तो आपको छींकें शुरू हो जाती हैं, इसके लिए बहुत ही अच्छी दवाई है। यस, आपको उसे बॉक्स में भर के एक डिब्बी में भर के रख लेना है। उसके बाद आप दिन में, अगर आपको प्रॉब्लम ज़्यादा है तो दिन में आप 3 बार इसका यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज टू टाइम ही आपकी ये दवाई इनफ है। इसको आप लेने का तरीका अब मैं बताऊंगी आपको। लेने का तरीका बहुत ही इजी है। इसे आप थोड़ा सा चने के दाने के बराबर आपको लेना है और शहद में मिक्स करना है। शहद में 1 चम्मच शहद में मिक्स करके आपको इसे मॉर्निंग में लेनी है। अगर आपको प्रॉब्लम ज़्यादा है तो आप दोपहर में लीजिए और उसके बाद शाम को लीजिए। आप 3 टाइम इसका यूज़ कर सकते हैं। वैसे जनरली आपको 2 टाइम भी इनफ है। 2 टाइम लेने से भी आप बहुत ही जल्दी रिकवरी होगी इसकी, आपके जुकाम की। और ये ना सिर्फ आपका जुकाम और छींके सही करेगा, बल्कि इससे आपकी अंदर की बलगम, सारी बलगम बाहर निकल आएगी और आप एकदम स्वस्थ हो जाएंगे। आपको दवाई की
बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप इस सर्दियों में मौसम बदलते के लिए आप हमेशा ही घर में ये सुहागा बनाकर रखिए और ये आप छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं। मीन्स 3 years 2 years मोर देन 1 years, 1 साल से बड़ा बच्चा होना चाहिए। वैसे ये छोटे बच्चों को भी नुकसानदायक नहीं है। बड़ी माताएं, हमारी बुजुर्ग माताएं छोटे बच्चों को चाटने के लिए दे देती थी ढेली, ओनली ढेली और सुहागा जस्ट चाटने के लिए दे देती थी कि बच्चे थोड़ा बहुत चाटे थे, उससे उसको जुकाम वगैरह नहीं होता, नज़ला जुकाम नहीं होता। अब ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, इसीलिए मैं आज आपको खांसी का नुस्खा नहीं बता पाऊँगी। यदि आपको ये अच्छा लगे तो आप खांसी के नुस्खे के लिए भी कमेंट बॉक्स में लिखिए और मैं नेक्स्ट वीडियो आपको खांसी के लिए ही बताऊँगी। दोनों तरह की खांसी के लिए मैं आपको नुस्खा बताऊँगी। और ज़ुकाम में आपको थोड़ा सा परहेज़ करना चाहिए दही वगैरह का। दही, लस्सी ये चीज़ें आपको नहीं खानी चाहिए, ठंडी चीज़ें नहीं खानी चाहिए और आपको गर्म पानी लेना है। गर्म पानी लेने से भी ज़ुकाम बहुत जल्दी इम्प्रूव होता है। अगर हमारा ज़ुकाम एक बार बिगड़ जाए, अगर हम मेडिसिन ले लेते हैं, एलोपैथिक मेडिसिन ले लेते हैं, तो उससे क्या होता है, ज़ुकाम हमारा अंदर बैठ जाता है, जिससे कि ये परेशानी दिन प्रतिदिन बढ़ती रहती है और हमें आराम जल्दी नहीं आ पाता है। अगर आप ये सुहागे का यूज़ करेंगे तो मैं आपको विश्वास दिलाती हूँ आपको कोई भी दवाई लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जी हाँ, आपको सिर्फ 20 रुपीज़ या 10 रुपीज़ में ही आप अपना 6 मंथ का ट्रीटमेंट कर सकते हैं। जी हाँ, नमस्कार। और आपको अगर मेरी ये वीडियो सही लगे, अच्छी लगे, आपको फ़ायदा मिले तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा और वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, जिससे मुझे मोटिवेशन मिल सके और मैं ये अपना चैनल आगे बढ़ा सकूं और मैं आगे मुझे मोटिवेशन मिले कि मैं और वीडियो अच्छी से अच्छी आपके लिए लेकर आऊं। धन्यवाद, नमस्कार।